हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है फिर से हमारे इस वीडियो में। और आज का वीडियो हमारा इस वर्लपूल 360 डिग्रीज पे है। ये ब्लूम वॉश है, इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं 6th सेंस। तो आज बताएंगे हम इस मशीन को सेल्फ टेस्ट कैसा करना है। सेल्फ डायग्नोसिस, इसका मतलब ये अपने आप खुद ही पूरा टेस्ट करेगा, ड्रेन मोटर, स्पिन, वाटर इनटेक, डोर लॉक, सब कुछ। तो बताते हैं ये किस तरह से फंक्शन करता है और कौन से बटन से ये सेल्फ टेस्ट में जाता है। तो वीडियो के साथ में बने रहिए। तो सेल्फ टेस्ट कैसे करते हैं बताते हैं। आपको मेन इलेक्ट्रिकल पावर ऑन रखना है और वाटर का भी चालू रखना है। तो आपको क्या करना है, पावर बटन के बगल में एक प्रोग्राम बटन होगा, उसको होल्ड करके रखना है। और इधर एक वाटर लेवल का बटन होगा, उसको 2 बार दबाना है और छोड़ देना है। अब ये टेस्ट मोड पे चले गया है। इसमें कोड आएगा पहले 800। तो 800 फर्स्ट टेस्ट होता है। ये पूरे बटन्स टेस्ट करेगा पहले कि आपके बटन्स पूरे सही काम कर रहे नहीं कर रहे। तो पावर बटन छोड़ के आपको सब बटन दबाना है। ठीक है, अब ये 800 कोड मतलब आपका बटन्स पूरे काम कर रहे हैं। तो अब A01 पे चले गया है। A01 का टेस्ट होएगा आपका लीड टेस्ट, आपका जो डोर स्विच। तो आपको डोर एक बार उठाना है, देख सकते हैं, लीड ओपन क्लोज। सो अब 820 में चले गया है नेक्स्ट टेस्ट। इसमें आपका ड्रेन मोटर टेस्ट करेगा। अभी थोड़ी देर में ड्रेन मोटर चालू होगा, तो ड्रेन मोटर का टेस्ट होगा। अभी नीचे आवाज़ आई है, ड्रेन मोटर शुरू हो गया है। और फिर ड्रेन मोटर बंद हो जाएगा। अब ये 3 वाटर्स का जो वाल रहेगा, वाटर का दोनों वाल है इसमें, दोनों टेस्ट करेगा, अंदर वाटर गिरेगा। अब A4 आ गया है। ये लेफ्ट टर्न राइट घूमेगा, मोटर टेस्ट और पल्सेटर लेफ्ट राइट। अब A5 चलेगा। A5 का मतलब होता है ये अभी ड्रेन करेगा। अगर पानी पूरा ड्रेन होता है तो फिर नेक्स्ट स्टेप पे जाएगा A06 पे। अगर पानी बाहर नहीं आता है तो फिर ये स्पिन प्रॉब्लम बता देगा, मतलब स्पिन का जो लीड इस पर एरर बताएगा। तो पानी बाहर जा रहा है। अब स्पिन हो रहा है। प्रोग्राम एंड हो गया है। इसका मतलब सब कुछ सही है इसमें और ऑफ हो जाता है ऑटोमेटिक। तो मशीन ये परफेक्ट है। और कहीं कुछ प्रॉब्लम होता है तो जब वहाँ पे इंडिकेशन बता देता है।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि हमने किस तरह इस मशीन को सेल्फ टेस्ट पे लगाया है और कौन सा बटन से कमांड दिया है। आप लोग भी ऐसे टेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।